गिनो रेट दस ना रेट ठीक सीधियां साथियां दा के ते जेंदे विचाले 786 लिखे होए ओदा के बड़े सारी ते लिखे होया सुच्चा हिको अच्छा ये सारी कच्चा जेड़ा उसी हो ना लग्या जेड़ा सही पक्का होवे ओ लाओ हेठो लोड़ ही नहीं तो खगोर लाओ वेखे ना जिनान दियां थोड़ियां थोड़ियां कन्नियां कालियां न होए ता कर लैसूं कमर हां सवारी अपनी ने ये फेरे मैनू सटने बहुत ना साडे नाल पैसे मुका ते बूहे ते तू पटावणी है बस ए वादा हो गया अगू जा शा खुली होवे के शब्द बैठे ओ लोग जी फेरा सटेंदे आशा होवे देखो माल पसंद करो क्यों भाई वे दे पाए हैं असा एक मई ते मार ते विकसा जेड़ियां भाज गईयां ओ तेरियां ओ मेरी हां जेड़ा तुम माल पसंद होवे बिल्कुल वो ले जाओ और ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਜਿਹੜੀ ਆਈ ਮੈਂ ਕਾਜ ਨਹੀਂ ਮੰਨਣੀ ना ना कहते ऐसा पैसे भाग छुड़े सु पीछा तेन नहीं हटा देने बस ले जाओ हाँ इन पुसा ते लाए क्योंकि ਤੁਹਾਡਾ घर बनना तो मैं या पानी वाले टोए सटे ते बहु शूक दिया रही हैं और ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਅਨ ਬਈ ਸ਼ੂਕੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਆਤੀ ਨੇ ਪੋਸੀ ਵੰਜਣਾ ਬੱਠੇ ਦੀ ਮਾਲ ਨਿਕਲੇ और जेड़ा आग लगी पई हुई है हाँ पहला गेट तोड़ा सुथरा निकला है हां ना तो 3-4 गेट तो तोड़े बैठे न अगे तो मोड़ मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਿਖਾਇਆ ਹੀ ਤੇ ਨਹੀਂ हाँ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੜਾ ਹੋਇਆ ਵਿਖਾਇਆ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਤੇ ਨਹੀਂ ਵਿਖਾਇਆ नहीं ਜਿਹੜਾ ਮਾਲ ਖੜਾ ਹੋਇਆ ਕਲ ਨਹੀਂ ਵੇਖੋ जेड़े चिमनी च धुआं निकलदा पिया है मैं आखा ये माल खरा है ਉਹ ਤੂੰ ਅੱਗ ਇਹ ਹਰ ਸ਼ੈ ਬੱਠੇ ਹੁੰਦੀ बिल्कुल ਉਹ ਤਾਂ ਤੂੰ ਵਾਕਿਫ ਨਹੀਂ नहीं सानू क्या पता तू आज माल अपना पसंद करते मैं लड़ के आया तू घर पर्दा मैं फिर सट जी डाल आ गया पर्दा शर्दा कोई नहीं ओदे माल दा वेल बनावणे ओदा ही पहुंचावणी है अच्छा बाहर चाहिए जी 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 घर दा माल है ही नहीं जे घर आस्ते घर का मोड़ ली सा तेरे को जे ये बाबा ढोरा दे जे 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 साडे जोटा ही ने बाहर त्रेड़े खड़ोता रहंदा है तद ओदे कारण छोटे छोटे ते बांधे ही बाहर ने छोटा है हाजी जाए दे नहीं चोरा कारी दा जमाना है ना मुल्क छोड़ ना लवे पर इलाज का डॉक्टर आ मैं तो पियो बोल राजा क्यों क्यों करे दे जिम्मेदारन को होंदे ने ना तू सुना तू सुना